होंडा कार्ड है। होंडा अकॉर्ड। ये 2006-7 में है। अच्छा, और जो CL9 है और CL7 है। CL7 भी है, K24 भी इसे कहते हैं। अच्छा, और ये जो है ना 1800 सीसी होता है, इसमें 2000 सीसी भी आता है। इंग्लिश में पोस्टर कहते हैं, हाँ उर्दू में पाकिस्तान में सर्वे बोलते हैं, ब्रेक सर्वे। सर्वे, ब्रेक सर्वे। हाँ, कौन सी गाड़ी का ये? तो मुख्तलिफ गाड़ी होते हैं ना। कौन सी, किसी एक गाड़ी? और कोरोला का भी है। करोला का कितने का? करोला कौन सी गाड़ी का? करोला कौन सा है? ये 96 करोड़ का है। 96 करोला। ये वाला कितने का? ये वाला ये वाला 400 रुपए पैकेट है। 400 दाना। 100 दाना। हाँ, ये 500 रुपए पैकेट 100 दाना। ये 10 रुपए का एक नहीं होता? बस ये तो थोड़ा थोक का हिसाब है ना। अच्छा, ये मार्केट में तो मतलब मेरे ख्याल 10 रुपए का मिलता है, मेरे ख्याल से 5 से 10 20 रुपए का। हाँ 10-20 रुपए का है ये वाला। ब्लास्टर बोलते हैं इसको। HID लाइट होता है। अच्छा, ये कितने का जोड़ा पे है ये? इसका मुख्तलिफ रेट है, इसमें महंगा भी है, सस्ता भी है। सस्ता बता सकते, सस्ता कितने का है? सस्ता 800-1000 रुपया जोड़ा जोड़ा है। हाँ। और सबसे महंगा? सबसे महंगा इससे लगा के 5000, 10,000, 15,000। सही बात है, 5000 का तो खैर मार्केट से दाना नहीं मिलने वाला कभी भी। 10 मॉडल का ये कितने की है जोड़ा? ये तकरीबन आजकल इसका रेट चले कमर सेट है जापानी 10,000। 10,000 रुपया। ये कितने की मिल जाएगी यहाँ से? ये मार्केट की प्राइस अगर हम बताएंगे तो ये 1,50,000 से 55 की रहती है। हम जो देते हैं हम मतलब 10-15 हजार डिस्काउंट करके देते हैं। ठीक हो गया। अगर कोई मेरे थ्रू आपसे लेने के लिए आएगा फिर क्या दे सकते? इंशाल्लाह फिर तो आपकी बिलाल भाई स्पेशल डिस्काउंट होगी। कम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू अनदर व्लॉग। मेरा नाम है बिलाल और आप देख रहे हैं मिको व्लॉग्स। अभी मैं आप लोगों की फिर फरमाइश पे आया हूँ कच्चा स्टॉप। आज यहाँ पे काफ़ी माल में उतरा हुआ है। आज मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे क्या क्या आया हुआ है। और जिस भाई ने जो मुझसे पूछा हुआ था, जिस गाड़ी का पूछा हुआ था, आज मैं कोशिश करता हूँ कि एक ही वीडियो में किसी से मुकम्मल कर लूँ, ये सारा कुछ बता दूँ। अभी मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे क्या क्या आया हुआ है। यहाँ से शुरू करते हैं। ये देखें, ये वही बॉडी कट्स पड़े हुए हैं यहाँ पे, मस्त है। ये उनके डोर्स पड़े हुए हैं, ये उसके सारा सस्पेंशन का सामान पड़ा हुआ है। और सारे यहाँ पे वो इंजन वगैरह पड़े हुए हैं उस साइड पे सारे। ये देखने सारे इंजन है। अभी मैं ऊपर जाता हूँ, ऊपर साइड पे ऊपर क्या क्या हुआ है ये देखें ना। ट्रक कंटेनर यहाँ से लोड होके जा रहे हैं यहाँ से। ये सारे ये देखें पड़े हुए हैं मज़दा का है, निसान डीजल। ये देखें पूरी पूरी यहाँ पे गाड़ियों के कट्स पड़े हुए हैं यहाँ पे। और ये है उनके इंजन सस्पेंशन, ये निसान डीजल इंजन देखें ये वाला। और ये उनके बॉडीज पड़ी हुई और लगता है मज़े ही आया हुआ यहाँ पे। वो देखिए उस साइड पे वो छोटी छोटी चीज़ें भी पड़ी हुई हैं, उनके लाइट वगैरह। ये सब मतलब आपको सिंगल पीस भी यहाँ से मिल जाता होता है। और ये है सारा सस्पेंशन। ये सारी यहाँ पे सस्पेंशन की नीलामी हो रही है साइड पे सारी। ये देखें ये पड़े हुए हैं यहाँ पे जैक्स। और यहाँ पे वो देखें वो सारी पावर मोटरें पड़ी हुई हैं, सारी गाड़ी की बैटरीज पड़ी हुई हैं, स्टीयरिंग्स पड़े हुए हैं। ये क्या है, ये क्या है जी, पता नहीं क्या है। अच्छा ये देखिए हॉर्न किस तरह लेके जा रहे हैं, थोड़े में डाल के लेके जा रहे हैं हॉर्न यहाँ से। और स्पीकर पड़े हुए हैं। आए स्पीकर देखते हैं, स्पीकर आए ये स्पीकर देखे पड़े हुए यहाँ पे। ये कितने का पेयर है? यहाँ पे कोई नहीं है इसका मालिक शालिक? यहाँ पे इसका फिलहाल कोई भी नहीं भी मालिक। ये देखो कितने अच्छे हैं ये स्पीकर। और देखिए ये लाइट्स पड़ी हुई हैं, जापानी गाड़ियों की हैं। अब ये नहीं पता मुझे कौन कौन सी गाड़ियों की हैं, बट ये देख लें यहाँ पे ये किस तरह ढेर पड़ा हुआ है। ये स्टीयरिंग्स, लाइट्स, डोर्स, वो देखें सारा। और ये मेरे ख्याल से क्या है, बैटरीज हैं। हाँ ये बैटरीज हैं। और ये साइड पे पड़ी हुई हैं इंजन, छोटे इंजन पड़े हुए हैं ये वाले। यहाँ पे आपको ढूंढना पड़ता है जो आपको चाहिए। ये देखें छोटी छोटी यहाँ पे चीज़ें पड़ी हुई हैं, आपको ढूंढना पड़ता है। ये देखें मिरर पड़े हुए हैं। इसको भी ये भी लग जाएगा, किसी कोई जाली चाहिए कुछ भी चाहिए लग जाएगा। और ये पड़े हुए हैं जी फैंस प्लस मोटर्स। ये पड़ा हुआ है होंडा, आई थिंक होंडा अकॉर्ड का ये वाला। ये देखें होंडा अकॉर्ड के डोर्स, बम्पर्स, लाइट्स, एवरीथिंग। मीटर्स भी पड़े हुए हैं। आई थिंक होंडा अकॉर्ड ही है मेरे ख्याल से, पता नहीं कंफर्म नहीं, होंडा अकॉर्ड ही होगी क्योंकि ये शेप आई थिंक होंडा अकॉर्ड में आई है। ये देखने ये है आई थिंक सो विड्स। हाँ ये विड्स का सामान पड़ा हुआ सारा, विड्स। ये उसकी लाइट्स, डोर्स। ये सुजुकी स्विफ्ट होगी आई थिंक सो। वो भी देखें उस साइड पे ये डोर्स पड़े हुए उनके। और ये बम्पर्स भी पड़े हुए सारे। ये कौन सी गाड़ी है ये वाला, ये जो पड़ा हुआ है CRZ होंडा? ये कितने की ये वाली? तकरीबन है 3-3.5 मुकम्मल। सर इसमें क्या क्या है इसमें? इसमें ये बम्पर है, डोर है,
फेंडर है, बॉनेट है, मीटर भी है, ये कमल गाड़ी का सामान है ना, बॉडी का वायर। कंप्लीट बॉडी का यहाँ पे, ये कंप्लीट बॉडी का इन्होंने सामान का बताया 3.5 लाख, 3.5 लाख रुपये बताया इन्होंने। ये कहते हैं मुकम्मल सेल करते हैं यहाँ पे, अगर किसी भाई को चाहिए, मतलब किसी गाड़ी एक्सीडेंट हो गई तो यहाँ पे कंप्लीट सेल करते हैं यहाँ पे। ये अस्सलाम वालेकुम खान भाई। वालेकुम सलाम। अच्छा मुझे इस इंजन की डिटेल बताएं, ये कौन सी गाड़ी का इंजन है ये वाला होंडा? ये CL9 CL9 होंडा की कार्ड है, होंडा अकॉर्ड। ये 2006-7 में आई। अच्छा, और जो CL9 है और CL7 है। CL7 भी है, K24 भी इसे कहते हैं। अच्छा और ये जो है ना 1800 सीसी होता है, इसमें 2000 सीसी भी आता है। ठीक है, ये है प्योर जापानी, ठीक है। और ये चलने में कम से कम 5 साल निकाल देते हैं। यहाँ पे ये सिंगल भी मिल जाता है, मतलब बोली के अलावा कोई अगर सिंगल बंदा लेना हाँ, मिल चाहे जाता है, कोई मुश्किल इसकी नहीं। क्या प्राइस होगी सिंगल बंदे की? इसकी इस टाइम प्राइस है 2,30,40। 2,30,40 लाख। और और फिर ये दुकानों में ये 2-3 लाख तक बिकते हैं दुकान पे, जी। मतलब मार्केट से इसका कितना डिफरेंस है यहाँ पे? यहाँ पर 30-40 हजार का बिकते हैं। 30-40 हजार रुपए का डिफरेंस है। इसके अलावा ये कौन सी गाड़ी का इंजन पड़ा हुआ है? एक्वा है। एक्वा का? हाँ, ये एक्वा का है। एक्वा, ये एक्वा हाइब्रिड है। हाइब्रिड। हाँ, ये भी 2007-8 मॉडल में ये आया है। और ये इसकी प्राइस क्या मार्केट, और यहाँ पे इसकी क्या प्राइस है? मार्केट रेट है 1,60,70। और यहाँ पे? यहाँ पर 1,60,70। मार्केट में इसके 2 लाख से ऊपर है। 2 लाख से ऊपर है, मतलब वो फिटिंग वगैरह सारा कुछ करके हाँ, या जी, मतलब खाली नहीं, ये खाली वो आपको देंगे, देंगे? मैकेनिकल और जो इलेक्ट्रिशियन वगैरह वो अलग है, वो और उसके चार्जेस अलग हो हाँ, जाएंगे। उसके अलग है। इसके अलावा यहाँ पे कोई डिफरेंट इंजन कौन सा पड़ा हुआ है आपके पास? इसके पास ये देखें, ये इनसाइड है, ये होंडा फिट है, ठीक है। होंडा फिट है। ये छोटे इंजन RO6 और आल्टो, निसान डेज, ये पुराने हमारे आल्टो, ये स्विफ्ट है जो हमारे भाई पट्टी लेते हैं। अच्छा, और ये भी जो लोग स्पोर्ट्स का शौक रखते हैं, स्पोर्ट गाड़ी में लगाते हैं, ज्यादातर ये K24 आता है। ये वाला हाँ। होंडा जो अकॉर्ड में लगता है। Ford आता है। और यहाँ पे आपके पास सबसे कम रेंज में कौन सा इंजन पड़ा हुआ है? इसमें सबसे कम रेंज वाला हमारे पास पर आल्टो वाले पड़े, जो पुराने मॉडल है। ठीक, आल्टो वाला कम से कम रेंज, उसकी क्या प्राइस क्या है उसकी? 1,20,000 रुपया। और एंड कहाँ तक जाता है इसका? एंड इसका फिर 7 लाख भी है, 5 लाख भी है, 6 लाख भी है, 3 लाख भी है। अच्छा ठीक है। अगर कोई आपको मेरी तरफ से कोई इंजन लेना चाहे तो क्या उसको रेंज आप देंगे, प्राइस क्या यार देंगे? आपकी तरफ हम ये करेंगे 15,000 कम दे देंगे, क्या आप ठीक। पहली दफा आए हैं हमारे पास। ठीक है भाई, देख लें भाई ने कहा है कि जो मेरे चैनल के थ्रू इन भाई के पास आएगा। भाई आपका नाम? मेरा नाम असलम। असलम भाई है। मैं इनको आपको कॉन्टैक्ट नंबर भी बताता हूँ, जो भी मेरा मतलब चैनल के नाम से इनके भाई के पास आएगा वो इनको 15,000 रुपये डिस्काउंट देंगे। ठीक है भाई, बहुत शुक्रिया भाई आपका। आज गर्मी फिर ज्यादा है, आप लोगों के लिए आता हूँ यार, प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी लाजमी दबा लीजिएगा। आगे आपको जाके दिखाता हूँ यहाँ पे और क्या क्या है, छोटा छोटा सामान पड़ा वो आपको दिखाता हूँ, इसमें क्या क्या आगे बड़ा सामान है वो भी दिखाता हूँ। पहले छोटा छोटा सामान दिखाता हूँ आपको मैं। यहाँ पे वो भाई है जिसका सामान यहाँ पे, ये देखें, ये सारे यहाँ पे सिंगल सिंगल चीजें मिलती हैं। कौन कहता हो तो यहाँ पे नहीं मिलते, ये सब छोटा छोटा सामान जो होता है सिंगल सिंगल आपको यहाँ पे मिल जाता होता है इजीली। आप कोई भी सामान यहाँ पे लेना चाहें आपको इजीली यहाँ से मिल जाएगा, कोई भी चीज़ चाहिए आपको। ये देख लें, सब किसी न किसी काम की कोई ना कोई चीज़ यहाँ पे लाजमी होगी। आगे जाके आपको दिखाता हूँ आगे क्या क्या आया हुआ है आज, क्योंकि गर्मी ने बुरा हाल किया हुआ आज, भी गर्मी है इतनी ज़्यादा। अस्सलाम वालेकुम खान भाई, कैसे आप, ठीक है? अच्छा मुझे बताएं ये कौन सी गाड़ी का ये चीज़, और इसको बोलते क्या है इसको, पहले तो ये बताया ना। इंग्लिश में पोस्टर कहते हैं, हाँ, उर्दू में पाकिस्तान में सर्वे बोलते हैं, ब्रेक सर्वे। सर्वे, ब्रेक सर्वे। हाँ, कौन सी गाड़ी का ये? तो मुख्तलिफ गाड़ियों का है। कौन सी, किसी एक गाड़ी? और कोरोला का भी है। करोला का कितने का? करोला कौन सी गाड़ी का है? करोला कौन सा है? ये 96 करोले का है। 96 करोला जी, कितने का ये? ये 15,000 रुपए का है। 15,000 का। हाँ। और मार्केट में कितने का ये? मार्केट में मतलब मिलता है 12-13,000 रुपए की। मार्केट में 12-13,000 का मिलता है, यहाँ 15,000 का है। यहाँ पे जोड़े के हिसाब है। यहाँ पे जोड़ा है? हाँ, अच्छा अच्छा, ये कह रहे हैं कि ये कह रहे हैं यहाँ पे जोड़ा है वो 15,000 रुपए का जोड़ा है, और मार्केट में सिंगल जो है वो 12,000 का मिलता है। ठीक हो गया। इसके अलावा आपके पास और क्या पड़ा हुआ है? बाकी वो सारे मुख्तलिफ गाड़ियों के पोस्टर पड़े हैं। विक्सार का पड़ा है, 660 का पड़ा है। हाँ, ये लाइट्स आपकी, ये लाइट्स की पास होगी। बाहर से 22,000 की पड़ी है। लाइट्स उनकी पड़ी हुई है। ये क्या चीज़ है ये वाली? ये तो यूनिवर्सल लीवर है? जी यूनिवर्सल इसी में आता है। अच्छा, ठीक हो गया। इंजन को लगा होता है, जिससे वो बया कंपनी है। ठीक है, मतलब मार्केट से यहाँ पे अगर कोई यहाँ पे सिंगल मिल जाता है ना, सिंगल के दाना को लेना चाहे, अब मुझे जोड़ा नहीं चाहिए, मुझे सिंगल चाहिए, सिंगल मिल जाएगा? सिंगल भी मिल जाएगा। सिंगल कितने का होगा ये? सिंगल मतलब अगर 15,000 का जोड़ा है तो सिंगल आपको 8,000 रुपए में मिलेगा। कोई और कमी पेशी? नहीं, बस यही होती है, बस ज्यादा नहीं, होलसेल का काम होता है। थोड़ा बहुत।
बस यार गुंजाइश नहीं होती। ठीक हो गया, ठीक है, बहुत शुक्रिया। पसीने ने मेरा इतना बुरा हाल किया हुआ, गर्मी इतनी ज्यादा है। अभी ये चाचू के पास ये सामान से थोड़ा पड़ा हुआ है, ये वाला, इसके बारे में इनसे पूछता हूँ ये कितने का है। ये वाले देखिए फ्यूज पड़े हुए हैं, ये फ्यूज हैं, ये फ्यूज हैं और ये फ्यूज हैं। ये पूछता हूँ के बारे में। फ्यूज जाना, ये वाला कितने का है? ये वाला 600 रुपए पैकेट है। 400 दाना। 100 दाना। हाँ, ये 500 रुपए पैकेट 100 दाना। ये 10 रुपए का एक नहीं होता? बस ये तो थोक का हिसाब है ना। अच्छा, ये मार्केट में तो मतलब मेरे ख्याल 10 रुपए का मिलता है, मेरे ख्याल से 5 से 10 20 रुपए का। हाँ, 10-20 रुपए का है ये वाला। ये मतलब आप हर गाड़ी को सुजुकी सुजुकी ये 2000 का है। अच्छा, और ये जो ये पड़ा हुआ ये दिखाना, कटआउट है। ये कटआउट कितने का? ये वाला जनाब ये आपको मिलेगा 200 रुपए जोड़ा। 200 रुपए जोड़ा। मार्केट में कितने का होगा ये? मार्केट में 200 रुपए का दाना बिक जाता है, 150 का 200 का। 150 का तो मुझे पता, 150 का तो मार्केट में बिकता है। ये यहाँ पे 200 रुपए का जोड़ा है। मुनासिब कितने का दे देंगे? अगर 180 पे लाख समझ लेते हैं। 180 रुपए का, ठीक है। और इसके अलावा और कौन से आपके पास पड़ा हुआ है? लाइट क्रीम ग्रिप है। ये लाइट ग्रिप है। क्रीम ग्रिप है। हाँ, ये लाइट, ये भी सुजुकी को लगता है मेरे ख्याल से। हाँ हाँ, सुजुकी ये पुराना मॉडल गाड़ी का है। हाँ, मेरे पास जैसे सुजुकी है, आल्टो VXR उसका है। ये कितने का? ये ये 200 रुपए का एक दाना। ये जोड़ा 400 रुपए का। ये 380 400 रुपए का। ये महंगा नहीं है? ये महंगा है। ये देखो, ये ब्लोर वाला ग्रिप है। ब्लोर में भी आता है और ब्रेक स्विच में भी आता है। अच्छा, ये किस में लगता है? ये ब्लोर में, फैन में? ब्लोर नहीं, ब्लोर मोटर। अच्छा, ब्लोअर में लगता है, ये ब्लोअर मोटर में लगता है ये वाला ग्रिप। ये कितने का एक जोड़ा है? ये जोड़ा 100 रुपए का है। ये 100 रुपए का जोड़ा बता रहे हैं। देख लें, मार्केट से तो बहुत ही मुनासिब है। ये देखना ना, कम से कम ये चीजें मुझे पता है क्योंकि मैंने ये भी लेते रहता हूँ। ये 10 रुपए का एक दाना मिलता है और ये 150 रुपए का दुकान से कर लें। मतलब ये 7 ग्रिप नहीं, सिर्फ ये 150 रुपए का ये कंप्लीट दे रहे हैं। मतलब 200 रुपए, 180 रुपए का उन्होंने बोला है कि ये कंप्लीट आपको मिल जाएगा कंप्लीट। और इस तरह जो है ना, इस तरह ये 100 रुपए जोड़ा। हाँ, और इस तरह अगर आप लेना चाहोगे तो ये 100 रुपए जोड़ा है। अब मुझे बताएं, मार्केट से तो आपको कभी नहीं मिलेगा। मैं कहता हूँ यहाँ से लेकर मार्केट वालों को बेचें जाके, प्रॉफिट ही प्रॉफिट होगा। बहुत शुक्रिया खान भाई। अस्सलाम वालेकुम खान भाई, ये कौन सी गाड़ी की लाइट पड़ी हुई है वाली? इसमें सेंटा का भी दूसरा गाड़ी का भी है। ये जापानी सारी गाड़ियाँ हैं? सारा जापानी गाड़ी। मतलब इसमें कोई पाकिस्तानी गाड़ी भी है? पाकिस्तानी गाड़ी नहीं है, सारी जापानी है। सारे जापानी। कितने का पेयर है ये वाला यहाँ पे? ये इधर ये लेट हम बेचे 5000 रुपए, 4000 रुपए दाना पे। नहीं, जो किसी को जोड़ा चाहिए, ये जोड़ा नहीं पड़ा हुआ आपके पास? ये जोड़ा नहीं, एक दाना है ना, एक दाना। ये मार्केट से कितने का होगा वैसे? मार्केट में कितने होगा? मार्केट में ये मेरा ख्याल में होगा तकरीबन 20,000 रुपए। सही बात है, 5,000 का तो खैर मार्केट से दाना नहीं मिलने वाला कभी भी इस तरह का गाड़ी। और एक्सलाई वगैरह, होंडा वगैरह, पाकिस्तानी गाड़ी का आपके पास लाइट नहीं पड़ी हुई। ये पाकिस्तानी। और ये जो बैग पड़ी हुई है कितने की? ये वाली ये कौन सी गाड़ी की है? ये जोड़ा दे गई, ये भी जापानी गाड़ी के 5000 रुपए का जोड़ा है। जोड़ा, पाकिस्तानी जोड़ा। ये फ्यूल पंप भी आपके बने हुए हैं? ये भी ये कितने का पंप है? ये 3000 का टिकट है। 3000 रुपए का एक पंप है? जोड़ी जोड़ा 3000 रुपए का फ्यूल पंप का। वाह, क्या बात है। अगर किसी को सिंगल चाहिए हो, मेरे जैसा बंदा सिंगल चाहिए हो, 1500 रुपए है। 1500 रुपए का एक दाना। ये कह रहे हैं 1500 रुपए का है फ्यूल पंप का, ठीक है, कंप्लीट। अगर जोड़ा लेना चाहेगा तो 3000 रुपए का है। तो मुनासिब अगर इसमें हो सकता है कुछ? ये तो मुनासिब है, मुनासिब है, ठीक है, हो गया, ठीक है। मैं आगे जा रहा हूँ, गर्मी बहुत ज़्यादा है, मेरे सर में दर्द होना शुरू हो गया यार। तो दिन आगे जाता हूँ, आगे जाके आपको दिखाता हूँ आगे क्या क्या नीलामी हो रही है, बोली हो रही है, जाके दिखाता हूँ आपको। वो देखें उस साइड पे। और ये देखें, हमेशा की तरह यहाँ पे सस्पेंशन, सिर्फ सस्पेंशन की यहाँ पे बोली होती है। और सस्पेंशन किस तरह, ये देखें, ट्राले के ट्राले लोग भर के लेके जाते हैं यहाँ से। एक एक दाना भी ले जाएँ, सिंगल भी ले जाएँ, जिसको जो चाहिए वो यहाँ से लेके जा सकता है। यहाँ से इजीली यहाँ से हर चीज़ आपको मिल जाती है। ये देखें, ये सारे इनके डीलर खड़े हुए हैं देखने वाले। अब ये कौन कौन सी गाड़ियों की मुझे इनका नहीं पता, आप लोग खुद देख लें अगर आपको नजर आता है तो यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे कोई खड़ा हुआ नहीं जिससे मैं पूछूं उनके बारे में। और ये देखें, सारा छोटा छोटा सामान पड़ा हुआ है यहाँ पे भी। ये पैडल्स पड़े हुए हैं, एक्सीलेटर पैडल पड़े हुए हैं, ब्रेक पैडल होंगे ये वाले सारे। और ये है जी फ्यूल पंप के जो ये क्या वायर है जो ओपन करने के लिए, जो क्या बोलते हैं पता, शॉक पड़ा हुआ है। अच्छा जी, और क्या है यहाँ पे? ये कैमरे पड़े हुए हैं, कैमरे पूछ के बताता हूँ आपको। ये कैमरे ये कैमरे कितने का है भाई जान? 500 का चलता भी है? इसकी वायर वगैरह साथ कुछ नहीं होता? 500 का एक दाना, जो मर्जी लो।
अभी चलेंगे या नहीं चलेंगे ये देख लें। सारे पड़े हुए हैं। डिजिटल डैश कैम है ये 2 पॉइंट पता नहीं कितने मेगापिक्सल है। फोकस लिखा हुआ ये है जी। कौन सी कंपनी का है कोई पता नहीं है। अच्छा जी ये होते तो अच्छे हैं यार। ये देखें पापा गो। अब ये इससे व्लॉगिंग तो होगी नहीं मेरे ख्याल से। जो खाली डैश कैम है ये वाले। लेकिन 500 रुपये का कैमरा तो मिलता नहीं मेरे ख्याल से। ये देखें ये 500 रुपये का डैश कैम है जी। अभी कभी मैं कहता सोचता हूँ यार ये ले जाऊँ ऐसे। ये तो अच्छा है। ये है कैनवुड का फुल HD है ये 500 रुपये का दाना है। तो अब मुझे समझ नहीं आ रही यार इसके साथ ये ऑन कैसे होगा, प्ले कैसे होगा। इसका वायर कहाँ पे लगती है? ये लगती है हाँ इस साइड पे ये लगती है यहाँ से और ये ऑन हो जाता है यहाँ से। ये देखिए ये लाइट्स वाला भी है। बड़े सस्ते मिल रहे हैं यार यहाँ पे। एक और यहाँ पे चीज़ दिखाता हूँ जो काम यहाँ की चीज़ें पड़ी हुई। ये देखें सबसे पहले ये स्टीयरिंग सारे पड़े हुए हैं। कंप्लीट स्टीयरिंग से यहाँ पे। ये है जी HID लाइट्स के लिए क्या बोलते हैं इनको, क्या बोलते हैं? ये हैं जी HID लाइट्स की लगाने के लिए ये वाले हैं। पता नहीं क्या इनको क्या बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? इसको HID बोलते हैं। नहीं ये ब्लास्टर बोलते हैं इसको। HID लाइट बोलते हैं। अच्छा ये कितने का जोड़ा पेयर है ये? इसका मुख्तलिफ रेट है। इसमें महंगा भी है सस्ता भी है। सस्ता बता सबसे सस्ता कितने का है? सस्ता 800-1000 रुपया जोड़ा है। हाँ। और सबसे महंगा? सबसे महंगा इससे लगा के 5000, 10,000, 15,000। 15,000 मतलब लाइट के साथ कंप्लीट या खाली ब्लास्टर ही? नहीं लाइट के साथ कंप्लीट होते हैं। कंप्लीट होता है। अच्छा ये आप सिंगल भी सेल करते हैं यहाँ पे या बोली में है सारा? नहीं ये बोली में चलते हैं। ये बंक ये जो है पूरा देते हैं। पूरा लाट देते हैं। एक तरफ से गिनती करते हैं। नहीं अब मैं quantity अब में। मुझे तो अकेले मतलब मैं आया मुझे सिंगल पीस चाहिए होगा जैसे। वो सिंगल नहीं। अगर आपको अपना गाड़ी के लिए एक पीस दो चाहिए वो अलग बात है। हाँ मुझे अपनी गाड़ी के लिए एक बात करना मुझे वैसे एक बात है ना हाँ। वो, लेकिन अदरवाइज ये फिर सारे ये सारा बोली के हिसाब से मतलब यहाँ हाँ, पे सेल करते हैं। जैसे अगर कोई सिंगल बंदा लेने के लिए आज यार कि मुझे सिंगल ही चाहिए जैसे मैं आया हूँ सिंगल में चाहिए तो अगर आपका अपना गाड़ी है तो वो तो अलग बात है। अपना गाड़ी है जैसे तो बात। फिर इससे अलावा फिर नहीं मिलते ऐसा। ये अच्छा। फिर एक तरफ से गिनती करेगा। बोली में कानों में रेट देते हैं। अच्छा ठीक है आपको आपने गिनती किया होता है इसका। जी जी जी। ठीक हो गया। तो ये जो पड़ी मोटर्स पड़ी हुई हैं ये अल्टो गाड़ी में लग जाती हैं। ये पावर स्टीयरिंग की है। जी जी इसमें हर किस्म की है। अब जो अल्टो गाड़ी है जैसे मेरे पास पाकिस्तानी अल्टो पुराना मॉडल है इसमें लग जाएगी ये मोटर खाली लग मोटर? जाएगा। इसमें छोटा बड़ा पीस होता है ना। हाँ बड़ी मोटर कितने की है यहाँ पे? बड़ा भी होते हैं छोटे में होते हैं। ये रेट कभी गिरते हैं कभी उठते हैं। सिंगल पीस कितने का होगा ये ये? पहला इसका रेट था तकरीबन 15-16 हजार तक। अभी कितना है? अभी जो है ना अभी रेट सस्ता हुआ है। कितना है ये? 7-8 हजार तक आगे आया हुआ है। 7-8 हजार का मोटर खाली जोड़ा 2 पीस। अच्छा 2 सिंगल अगर चाहिए जैसे सिंगल चाहिए तो 3-4 हजार 4,000 5,000 हिसाब कर। ये अगर उसको अब मुझे समझ नहीं आ रही और मेरे पास जो है वो मैनुअल है तो खाली मोटर लगाने से पावर हो जाएगी? नहीं होगी नहीं होती। वो कंप्लीट उसके साथ वो डंडा वगैरह सारा कंप्लीट? हर चीज उसकी एसेसरी तो पूरी करनी पड़ेगी ना आपको। अच्छा ठीक हो गया ठीक। अच्छा मतलब किसी का मोटर जल जाए तो ये यूज कर सकता है स्पेयर सिंगल के लिए। ये यहाँ पे ये बैटरीज वगैरह भी पड़ी हुई है ठीक है। ये बैटरीज वगैरह भी हैं। ये भी बोली के हिसाब से देते होते हैं। लेकिन वो कह रहे हैं अगर आपको अपनी गाड़ी के लिए चाहिए यार मुझे अपनी गाड़ी के लिए खैर नहीं चाहिए। अगर मेरा आप इनको आके बोलोगे तो ठीक है आपको सिंगल पीस भी आपको दे देंगे। ये जो मतलब वो सामान है जो बोली में सेल होता है। अगर आप इनसे भी लेना चाहेंगे ना सस्ता आपको दे देंगे। लेकिन मेरा आके यहाँ पे बोलेंगे तो आपको दे देंगे ये वाला। अस्सलाम वालेकुम खान भाई। ये लाइट्स का पेयर कितने का है? कौन सा? ये वाला एक दाना जोड़ा जोड़ा 2000 2000 का। मार्केट में क्या रेट है इसका? मार्केट के 2500 मुनासिब कितने का हो जाएगा ये? 1800 फाइनल है। कौन सी गाड़ी का ये? स्विफ्ट? किसी और गाड़ी में नहीं लगेगा? ये कोई तकरीबन 10 गाड़ी में अल्टो में लग जाएगा? पानी गाड़ी जापानी नहीं पाकिस्तानी अल्टो यानी कार को नहीं लगता है। पाकिस्तानी वैगनार को लगेगा। और ये देखिए सारी गियर गरारियाँ पड़ी हुई हैं। गियर बक्से सारी गरारियाँ पड़ी हुई हैं मुकम्मल वहाँ तक। अब ये कौन सी गरारियाँ हैं मुझे नहीं पता कौन सी गाड़ी की नहीं। लेकिन ये सारे देखेंगे गरारी भी यहाँ से आपको इजीली मिल जाएंगे यहाँ से। और ये देखिए हमेशा की तरह यहाँ पे छोटा सामान पड़ा हुआ है जैसे कि ये चार्जर पड़े हुए हैं। ये देखें ये चेक करें चार्जर ये बड़े सस्ते होंगे यहाँ से भी। ये भी मतलब रेट होता है इनका 200-300 ही क्या चीज़ है। ये है जी ड्राइव रिकॉर्डर है मतलब ये रिकॉर्डर है मतलब जैसे हार्ड डिस्क आई थिंक बोलते हैं ये वो है ड्राइव रिकॉर्डर। ठीक है जी ये भी सही है। ऐसे काम की चीज़ है कैमरे के लिए। और ये पड़ा हुआ है ब्लोअर पड़ा हुआ है मेरे ख्याल से। ये तो खुल के आगे बाहर आ गया सर शीशा भी आगे से। ओके अभी पता नहीं यहाँ पे चलता है या नहीं चलता है बस ऐसे रखा हुआ है। ये लाइट्स हैं कुछ और ये पड़ा हुआ है जी ये मोबाइल के लिए ये देखें ये मोबाइल वगैरह के लिए ये वाले ये सारे मोबाइल के लिए 200-300 रुपये के ये
इस ज़्यादा नहीं है ये वाले। ये देखे ना, ये क्या पड़े हुए हैं, ये जी LCD हैं आई थिंक, हाँ LCD है ये जी चलती भी हैं या नहीं कोई पता नहीं है, चलती हूँ तो ये यहाँ पे पड़ी हूँ पता नहीं। ये देखें लाइट्स हैं, HD लाइट्स पड़ी हुई यहाँ पे, छोटा सामान पड़ा हुआ है, ये कैमरे पड़े हुए हैं। और यहाँ पे क्या है, ये देखें जनरेटर पड़े हुए हैं ये वाले। और यहाँ पे ये देखें ऐसे बिक रहा जैसे नहीं होता कबाड़ में, जैसे चीज़ें यहाँ पे पड़ी हुई हैं। यहाँ पे ये लाइट्स की रबड़ें पड़ी हुई हैं। अच्छा जी, और यहाँ पे क्या है, वो HID लाइट्स के लिए पड़े हुए हैं, ब्लास्टर जिनको बोलते हैं वो पड़े हुए हैं। ये लाइट्स हैं, ये स्मोक के लिए, सिगरेट वगैरह जो बंदे पीते हैं उनके लिए है ये। अच्छा जी, आगे दिखाता हूँ आपको, ये मिरर्स पड़े हुए हैं यहाँ पे, ये मिरर हैं, ये भी स्पीकर्स हो गए। और ये देखें वही हमेशा की तरह ये बैक कैमरे पड़े हुए हैं यहाँ पे, 200-300 रुपये के कैमरे हैं ये वाले। ओके, ये है जी, ये क्या चीज़ है, ये चार्जर है, ये चार्जर है, ये तो चार्जिंग के लिए। ये आगे ऑक्स का है, पता नहीं अब ये किस चीज़ के लिए, मेरे ख्याल से लाइट वगैरह के लिए है। ये भी कैमरा पड़ा हुआ है, फुल HD कार्ड यार। और ये देखें यहाँ पे ये सारे बॉडी पार्ट्स पड़े हुए हैं, यहाँ पे बॉडी पार्ट्स की नीलामी होती है। यहाँ पे इंजन भी पड़े हुए हैं, नए इंजन पड़े हुए हैं। ये मज़दा आगे जाके दिखाता हूँ आपको, उससे पंप के पास पहुँच रहे हूँ, आगे आपको दिखा देता हूँ आगे क्या क्या है यहाँ पे। आज धूप की वजह से ना मेरे सर में ना बहुत शदीद दर्द हो रहा है, तो मैं जितना हो सकता है यहाँ पे कवर कर लेता हूँ। जिस भाई को जो सामान चाहिए था पूछ लेता हूँ। देख रहे हैं यहाँ पे सनी निसान गाड़ी थी, उसके बारे में से भाई ने पूछा था, उसके बारे में अभी जा रहा हूँ आगे पूछने के लिए यहाँ पे सनी का सामान है या नहीं है। ये देखें सारे इंजन यहाँ पे बिक चुके होते हैं, अभी जा रहे हैं शॉप्स पे या दूसरे शहरों में। ये बम्पर भी पड़े हुए हैं यहाँ पे, और बम्पर कौन सी गाड़ी है, होंडा का पड़ा हुआ है, लेके पड़े हुए हैं ये बम्पर। अस्सलाम वालेकुम खान भाई, क्या हाल है, ठीक है? अच्छा मुझे बताइए कौन सी गाड़ी की बैटरी है ये? हमारे पास है 4-5 बैटरी पड़ी हुई है। थोड़ा ऊंचा बोलें। एक और गाड़ी की। अच्छा, ये मार्केट में डिफरेंट प्राइस है, हम बाहर से लाते हैं तो बिल्कुल डिस्काउंट के साथ हम यहाँ पे। ये कितने की मिल जाएगी यहाँ से? ये मार्केट की प्राइस अगर हम बताएंगे तो ये 1,50,000-1,55,000 की बैटरी है। हम जो देते हैं हम मतलब 10-15 हज़ार डिस्काउंट करके देते हैं। ठीक हो गया, अगर कोई मेरे थ्रू आपसे लेने के लिए आएगा फिर क्या दे सकते? इंशाल्लाह फिर तो आपके लिए बिलाल भाई स्पेशल डिस्काउंट होगी, कम से कम 15-20 हज़ार रुपये इंशाल्लाह। ठीक है, देख ले मार्केट का डिफरेंस और यहाँ का डिफरेंस मैंने बता दिया। ये 1 लाख कितना बताया आपने यहाँ पे? यहाँ पे 1,55,000-50 की बिकती है। ठीक है, और हम जब देते हैं हम 1,40 पे 1,35 तक देते हैं। ठीक है, मतलब यहाँ से भी आगे जो मार्केट में चलती है वहाँ पे क्या रेट है? वहाँ पे उससे भी ज्यादा मिलेगा। कितने में? 1,60 तक जाएगी। 1,60 तक जाएगी। हम 20-35 हज़ार रुपये जो है ना डिस्काउंट। मतलब आप डायरेक्ट कंटेनर से? कंटेनर से हम यहाँ पे उतार के ना मतलब आपको ज्यादा डिस्काउंट मिलेगा मार्केट के ठीक, हिसाब से। सिंगल पर्सन जिस तरह कोई लेना के चाहे मिल जाएगा उनको? एक भी अगर कोई लेना चाहे तो एक भी हम देते हैं, 5 भी देते हैं, 2 भी देते हैं। गाड़ी कौन सी, एक्वा में? एक्वा में भी लगती है और दूसरा वो क्या नाम है प्रियस में भी। प्रियस गाड़ी में लग जाती है। ठीक हो गया, ठीक, बहुत शुक्रिया खान भाई। खान भाई वालेकुम सलाम, कैसे आप, ठीक है? अल्लाह का शुक्र। अच्छा मुझे ये बताइए कौन सी गाड़ियों के पंप पड़े हुए ये वाले? ये मुख्तलिफ गाड़ियों के भैया, मुख्तलिफ मतलब कौन कौन सी गाड़ियों हर के? गाड़ी के पाकिस्तानी भी है इनमें? ये है, पाकिस्तानी जापानी सारी? सारी है। इनमें रेट क्या है, इनका रेट क्या है इनका? ये रेट इनका मुख्तलिफ रेट है यार। कितना रेट है इसका सबसे कम और सबसे ज्यादा? सबसे कम है 1500 से स्टार्ट होते हैं, ठीक है, 9,000 टिकट का, 9,000 तक। ठीक हो गया, ठीक है। और इसमें मजीद भी अगर आप कोई बंदा सिंगल लेना चाहे उनको सिंगल मिल जाएगा यहाँ मिल पे? जाएगा, बोली के हिसाब से, मतलब आप बेचते हैं यहाँ पे बोली के हिसाब से, लेकिन यहाँ पे सिंगल को लेना चाहे मिल जाएगा उसको मिल सिंगल? जाएगा सिंगल अगर कोई डिस्काउंट करना चाहेंगे कर लेंगे वो भी आप? इंशाल्लाह कर लेंगे। ठीक है, अगर कोई मेरे चैनल के थ्रू आपके पास आता है आपने उसको लाजमी डिस्काउंट देना है, ठीक है? अपना नाम बता दें, मोहम्मद इजाज, अपना नंबर भी बता दें। 0319 25 42 640। ठीक है, बहुत शुक्रिया। यहाँ पे इन भाई के पास कॉइल्स भी पड़ी हैं। भाई ये कॉइल्स आपकी हैं ये वाली? जी हमारी। अच्छा, ये कौन सी गाड़ी की आपने उठाई है? ये वाली, वो वाली, वो वाली, वो वाली कौन सी है? ये एक सलाई का है, सही गाड़ी का है? 2010 मॉडल तक। 2010 मॉडल का। ये कितने की है जोड़ा? ये तकरीबन आजकल इसका रेट चले मुकम्मल सेट है जापानी 10,000। 10,000 रुपया। और यहाँ पे क्या रेट है? बस इस तरह तो महंगा है, लेकिन ये 10,000 का रेट है। 10,000 रुपये का जोड़ा ये सेट है। मुकम्मल सेट, चार का सेट। अच्छा, ठीक हो गया। और ये नया मॉडल ग्रेंडी का है। ग्रैंडी का ये कितने की है? ये भी 10,000 रुपये का है। मतलब 4? 15 मॉडल का है। ये मार्केट में क्या रेट है इसका? मार्केट में तो इस तरह महंगा है, 14-15 हज़ार का। इस तरह इधर 10,000 का। ठीक है, और डिस्काउंट कितना हो जाएगा इसमें? डिस्काउंट तकरीबन 8,000 का हो जाएगा। 8,000 रुपये का? 8,000 रुपये का भाई ये कह रहे हैं इसका डिस्काउंट हो जाएगा। भाई आपका नाम, दाऊद अपना नंबर बता दें। 0306
93 99 283। ठीक है, बहुत शुक्रिया। यहाँ पे सारे बॉडी के पार्ट्स पड़े हुए हैं, यहाँ पे आल्टो वैगनार सारों के यहाँ पे बॉडी पार्ट्स पड़े हैं, डोर्स पड़े हुए हैं। ये जनरल हालत में होते हैं, एक्सीडेंट नहीं होते, सारे ठीक होते हैं, अच्छी हालत में होते हैं। यहाँ तक देख लें वो सारे लाइट्स पड़ी हुई हैं, यहाँ पे ये डोर्स पड़े हुए हैं और ये छोटे छोटे सामान पड़ा हुआ है, ये फेंडर्स भी पड़े हुए हैं। ये कौन सी गाड़ी के फेंडर पड़े हुए हैं? आल्टो जो पाकिस्तानी आल्टो उसके पड़े हुए हैं आपके पास? आल्टो जो गाड़ी पड़े, ये कौन सी गाड़ी का ये वाले? ये कितने का है? ये 3000 रुपए 3000 जोड़ा दाना। दाना जोड़ा 6000 रुपए का। ये वोंडी वाला पड़े, कौन सा है ये? होंडा फिट। होंडा फिट, ठीक हो गया। होंडा सिविक के भी पड़े हुए हैं आपके पास? हाँ, सिविक भी पड़े। सिविक का कितने का है? सिविक ये 6000 8000 रुपए 6000 रुपए का, ठीक हो गया, ठीक, बहुत शुक्रिया। ये यहाँ पे सारे ये देखिए इंजन सारे तकरीबन सेल हो चुके हैं, ये देखिए सारे बोली में जाते हैं, सारे के सारे यहाँ पे सेल हो चुके होते हैं। यहाँ पे ये सारा का सारा जापान का माल होता है। और ये देखिए ये पड़े हुए हैं कंडेंसर एसी वाले मोटरें, जनरेटर सारे पड़े हुए हैं तकरीबन। और ये है जी सस्पेंशन का, और ये बॉडी पार्ट्स पड़े हुए हैं सारे। और ये है जी सारे तकरीबन बोली में सेल हो चुके थे। ये सारे वहाँ पे देखें बम्पर्स वगैरह पड़े हुए हैं सारे। ये भी यहाँ पे आपको जो भी ये सामने जिस तरह ये मार्केट है ना, मार्केट वालों के सारा सामान तकरीबन पड़ा होता है, या किसी का इस तरह है जिस तरह ये बाहर लोगों ने रख के बैठे होते हैं। ये आपको मार्केट से बहुत ही सस्ता मिल जाएगा यहाँ से। यहाँ पे बाजार तकरीबन अब खत्म हो चुका है, मगरिब का टाइम होने वाला है, तकरीबन बाजार अब खत्म हो चुका है। आज बाजार इतना लगा नहीं, इतना सामान आया नहीं, कंटेनर आया नहीं है। जिस भाई ने मुझसे जो गाड़ी का पूछा था, मैं क्या पूछूं, यहाँ पे आज उस तरह सामान आया ही नहीं है। तो नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं, कह रहे हैं सामान शायद ज़्यादा आएगा अगले हफ्ते। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह मैं सारा वो कवर कर लूँगा। यहाँ से मैंने आज ये बस ये कैमरा लिया, ये देखें ये है जी कौन सा है, मैंने कैमरा लिया, ये देखिए इसमें GPS भी है प्लस वाईफाई भी है, और ये फुल HD कैमरा ये वाला, और ये चल भी रहा है। ये देखें इसकी क्वालिटी देख सकते हैं, ये डबल कैमरा है, ये देखें आप डबल कैमरा इसमें है ये, और काफ़ी अच्छा कैमरा है। अब बताएं कितने का होगा ये वाला? ये वाला मुझे कैमरा मिला है जी सिर्फ और सिर्फ 1000 रुपये में। बताएं ये मार्केट से इतने का मिलेगा? सस्ता है ना। ये देखें, ये है कि आप इसको कैमरे को गाड़ी के अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं, इसे डैश कैम बोलते हैं। ये अपना मतलब इंडोर आउटडोर दोनों को कैप्चर करेगा ये टाइम पे। तो ये अच्छा था कैमरा, इसलिए मैंने ये ले लिया। ये जापानी होते हैं ये वाले, अगर किसी भाई को चाहिए तो यहाँ से आके ये ले लें, ये बहुत सस्ते हैं यहाँ पे। 1000 रुपये का मार्केट से कभी भी आपको ये नहीं मिलने वाला। दोस्तों इस बार यहाँ पे कुछ भी इतना खास नहीं आया। जिस भाई ने मुझसे जिस गाड़ी का पूछा हुआ था, इस बार इतना कुछ खास यहाँ पे नहीं आया। नेक्स्ट व्लॉग में आपको बताऊंगा यहाँ पे क्या क्या आता है, क्योंकि वो कह रहे हैं कि नेक्स्ट वीक में इंशाल्लाह सामान काफ़ी आ जाएगा। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में आपको बताऊंगा यहाँ पे क्या क्या आया है क्या क्या नहीं। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks. Love you. Forever.